दोस्तों आज हमारे पास आया है फैशन प्रो बाइक। दोस्तों इस बाइक का प्रॉब्लम ये हो रहा है कि दोस्तों जब हम लोग गाड़ी को चला रहे हैं तो दोस्तों गाड़ी बहुत लहरा रहा है। तो दोस्तों इसका प्रॉब्लम हम लोगों को इसके सामने चक्का वाला बेरिंग से लग रहा है। हम आप लोगों को पहले इसको दिखा देते हैं। तो दोस्तों चक्का घुमाने में पता नहीं चल रहा है। अब दोस्तों हम लोग इसको साइड प्ले चेक करते हैं। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि इसका साइड प्ले कुछ ज़्यादा है, जिसके कारण दोस्तों इसका चक्का लहरा रहा है। तो दोस्तों हम लोग इसके चक्का को खोलते हैं, फिर दिखाते हैं कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि हमारा चक्का खुल गया है। अब दोस्तों हम लोग इसके बेरिंग को बाहर कर लेते हैं, फिर दिखाते हैं कि इसमें बेरिंग में क्या प्रॉब्लम है। तो दोस्तों हम लोग खोल लेते हैं इसको। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि ये बेरिंग बुरी तरीके से टूट गया है, जिसके कारण दोस्तों इसका चक्का बहुत लहरा रहा था। तो दोस्तों आप लोग देखिए इसका पूरा टुकड़ा टुकड़ा हो चुका है, और दोस्तों इसका एक टुकड़ा इसके लाइवी में फंसा हुआ है, जिसे दोस्तों हम लोगों को वेल्डिंग से निकलवाना पड़ेगा। तो दोस्तों हम लोग इसको वेल्डिंग से निकलवा लेते हैं पहले, फिर आप लोगों को दिखाते हैं। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि हम लोगों ने इसको वेल्डिंग से निकलवा लिया है, और दोस्तों यहीं पे फंसा था। और दोस्तों ये इसका पुराना वाला बेरिंग है, आप लोग देख सकते हैं। सो दोस्तों अब हम लोग इसमें नया वाला बेरिंग लगा देंगे। तो दोस्तों आप लोग देखिए किस तरह से हम लोग इसको फिट कर रहे हैं। सो दोस्तों हमारा दोनों बेरिंग अच्छे से फिट हो चुका है। अब दोस्तों हम लोग इसके ऑयल सील को भी लगा लेंगे। तो दोस्तों आप लोग देखिए हम लोग किस तरह से इसको फिट कर रहे हैं। सो दोस्तों हमारा चक्का अच्छे से फिट हो चुका है। तो दोस्तों आप लोग को यह जानकारी कैसा लगा आप लोग हमें कमेंट करके बताएं, और दोस्तों चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो दोस्तों अब मिलेंगे अगले वीडियो में।